Hi everyone, welcome to VRC with Gaurav. In this video, we are going to solve some summary questions which came in CAT 2022 first slot, the morning slot ones. Amazing questions in this slot regarding summary question, absolutely beautiful. Let's go solve some questions without any delay. Okay, coming to the first question, bahut badhiya. Paragraph mein, you can split it apart into two sections, and such questions for summaries are really very doable. क्योंकि ऐसे केस में ऑप्शन एलिमिनेशन बिकम्स इजी. हाउ? लेट्स टेक अ लुक. इफ यू रीड दिस पैराग्राफ यू विल सी दैट देयर आर टू हाफ्स टू इट वेरी नाइसली स्प्लिट. इन द फर्स्ट हाफ द ऑथर इज मेंशनिंग द ऑसमनेस व्हिच ही थिंक्स कम्स विद पेटिशनिंग. ओके, कि ये बहुत सदियों तक यूज किया था. बाय द वे पेटिशनिंग मीन्स अप्लाइंग और गोइंग थ्रू द प्रोसेस ऑफ सबमिटिंग अ पेटिशन. पेटिशन को आप आसान भाषा में समझ सकते हो, यू नो, a group letter sort of that 10 15 20 1000 people are coming together sending one common letter, one common request to authority, to government, is prakar se. So it's basically something like group request aap bol sakte ho. Okay, very very colloquial explanation, I know that petition generally has a very formal touch to it, but effectively at the end of the day, at its root, it's nothing but people coming together having one common request and they put it in writing. All of these guys, generally they sign it or affirm to it in some way and then give to the authority in the hope that the authority will accept it and of course take action regarding whatever has been requested. Okay, so first half mein author ne na bahut acche se tarif ki hai this process ki, ki jab log milkar petition karte hai sarkar ko, authority ko, so what they are doing is they are raising issues directly with the governments. कोई बीच में, there is no middleman playing anything. This process also is very amazing in the sense that it supports procedural democracy. Okay, excellent. All right, all right. And उसके advantages और क्या बोले हैं कि if they can get citizens to come together for a common cause, they will even give voice and power to people who don't have voting rights. So maybe it could mean अगर आप थोड़ा सा 100-200 साल पहले जाओ, तो women did not have the right to vote. So उनकी बात कैसे सुनी जाए? तो ऑफ कोर्स दे डिड नॉट हैव वोटिंग राइट्स, तो वो पेटिशन के थ्रू ही तो सरकार के तक अपनी आवाज पहुंचा सकते हैं ना. सो रिगार्डिंग दैट थिंग एंड ऑथर हैज अ वेरी वेरी सॉलिड, वेरी पॉजिटिव टेक व्हेन इट कम्स टू पेटिशनिंग. अच्छा ठीक, ओके. देन ही इंट्रोड्यूसेस अ सॉर्ट ऑफ सडन चेंज इन ट्रैक. व्हाट डज ही से अबाउट इलेक्शंस? इलेक्शंस को लेकर ऑथर ना बहुत ज्यादा फैन नहीं दिख रहा है उनका. ही हैज रादर इंस्टेड ऑफ गिविंग अस द प्लस पॉइंट्स which come with elections, with electoral democracy, he has rather chosen to focus on the limitations of elections. और उसके बारे में वो क्या बोल रहा है? That only a few people are involved. Elections are, you know, episodic, rather time to time होते रहते हैं. It's not something which happen continuously. इंडिया में जैसा हर 5 साल में हो जाएगा यार, okay. Maybe in US it's like 4 साल में होता है. तो time period है, बड़े-बड़े time period है. But when it comes to people raising voice with the government, people raising demand, you need something, you need some instrument which keeps the government and citizens much more in touch than just elections once every 4 or 5 years. So usko lekar author is not very happy regarding elections. He thinks that it is a shortcoming there. So ek acche democracy mein the voice of the people needs to be heard and integrated constantly into democratic government, and what can help achieve that, author says, petitioning. Theek hai, so all in all what you have is a paragraph, first half saying petition kya awesome cheez hai, second half yaar elections na the limitations hai bro bas. But keep in mind author has said, or rather author has described limitations of elections. Nowhere is he implying ki elections band kar do, ghatiya cheez hai, kaam ka hi nahi. Theek hai, so always stay clear of such options. Agar galti se ek option hame dikhta hai which trashes elections badly और कॉल्स फॉर देयर रिमूवल, बिल्कुल नहीं जाना इसके पास. ठीक है, सो लेट्स गो थ्रू द ऑप्शंस वन बाय वन. व्हाट डू हैव, व्हाट वी हैव इन ऑप्शन ए, बाय गिविंग सिटीजंस ग्रेटर कंट्रोल ओवर शेपिंग पॉलिटिकल एंड डेमोक्रेटिक एजेंडास. ठीक है, पॉलिटिकल पेटिशंस आर इनवैल्यूएबल. ठीक है, एज दे रिप्रेजेंट एन आइडियल फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. ठीक है, मतलब पढ़ने के बाद में कोई मेजर एरर, कोई मेजर रेड फ्लैग हम एकदम से पॉइंट आउट नहीं कर सकते. But one thing immediately comes to mind that it is dealing only with the first half of the paragraph, only on the positive aspect. ठीक है, elections का जो shortcomings है, जो slight negative points है, author जो कहना चाहता है
He has dedicated the second half completely to that, right? So how can you have a summary which sticks only to the first half only? So a big red flag, that is a big red flag. So I don't want to go for this option. Anyway, let's go to the second one, see whether it is better or not. Citizens become less inclined to petitioning. What? Citizens become less inclined to petitioning. लोगों का मूड नहीं है यार पेटिशन करने का, ये कहा बोला है? बट दिस नीड्स टू चेंज टू स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी. हॉरिबल ऑप्शन, हॉरिबल हॉरिबल हॉरिबल. वी डोंट इवन नीड टू डिस्कस इट इन डिटेल. ऑप्शन सी देखते हैं. पेटिशनिंग हैज बीन इंपॉर्टेंट टू डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग. ओके, वेयर डू वी हैव दैट इन द पैराग्राफ? डू वी हैव एनी प्लेस वेर वी कैन कंफर्म विद दिस हैज बीन थिंग, यू नो, प्रेजेंट परफेक्ट टाइप? यस, frequently in prior centuries ये काम बहुत ज्यादा होता था. ठीक है जी, ठीक है जी. Present perfect tense is guaranteed over here. Moving ahead, as it supplements the electoral process. Okay, okay. Supplements electoral process. What do you mean by that? Supporting actor, helping something. ठीक है, do we have that? Yes, we have it in the sense that support procedural democracy. Okay, now to be very honest with you, I am not very happy with substituting the word procedural democracy with electoral process. What option C is implying is sort of that electoral process is equal to procedural ya fir procedure of democracy. Acha, theek hai. Ho bhi sakta hai, nahi bhi ho sakta hai. As a thumb rule, you cannot bring your positive, you cannot bring your inclinations or your own personal knowledge into play here. So, okay, this is what option C is implying. Not a major red flag. Let's go take a look ahead. By enabling ongoing engagement with the government. Theek hai, theek hai. Okay. So, option C, okay, playing the positive aspect of petitions only. Elections wala part totally gayab hai. So, agar dekha jaye to yaar, option A or C mein to same problem dikh raha hai. That it do not mention shortcomings of elections. तो पसंद नहीं आया उस एंगल पे. बाकी ठीक है, काफी ठीक है. सप्लीमेंट्स इलेक्टोरल प्रोसेस, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू डेमोक्रेसी. दैट इज वॉट ऑथर इज ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन. तो ठीक है, देखते हैं. फिलहाल तो रिजेक्ट करने के लिए बहुत सॉलिड ग्राउंड नहीं मिला है. डी, पेटिशनिंग इज डेफिनेटली मोर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द कलेक्टिव वॉइस. ठीक है, बोल सकते हैं. मोर रिप्रेजेंटेटिव का मतलब कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपने प्रोसेस में इंक्लूड करते हो. So compared to maybe let us say a procedure like election, there might be people who don't have voting power. Uske comparison mein petitioning to zyada participative hai. You can have people who do not have the right to vote, right? So yes, first half seems to be okay. And the functioning of democratic government could improve. Bahut badhiya, I like this probabilistic tone here. Ho sakta hai, behtar ho sakti hai baat. Acha, theek hai. But. कर दिया हेडेक, बर्बाद कर दिया ऑप्शन को. इफ वी रिलाइड मोर ऑन पेटिशनिंग रादर देन होल्डिंग पीरियडिक इलेक्शन, रिकॉल द इंस्ट्रक्शन दैट आई गेव एट द एंड ऑफ द पैराग्राफ. डू नॉट गो फॉर एनी ऑप्शन विच इज सेइंग कि इलेक्शन ही बंद कर दो या क्या ही तो करना है इलेक्शन करके. वेस्ट ऑफ मनी, वेस्ट ऑफ टाइम, नो वे एट ऑल. पॉइंटिंग आउट शॉर्टकमिंग्स ऑफ समथिंग डज नॉट इक्वल टू सेइंग कि इसको सब्स्टिट्यूट कर दो, इसको निकाल दो. वेरी बैड, वेरी बैड. बहुत ही प्यारा ऑप्शन था यार. इट कुड हैव टॉक्ड अबाउट पेटिशनिंग एंड इलेक्शन बोथ, बट कितना गलत सलत लिख दिया यार, बिल्कुल नहीं. किक्ड आउट इमीडिएटली. तो नाउ व्हाट डू वी हैव इज वी हैव ऑप्शन ए एंड ऑप्शन सी. तो आप देख सकते हो डायरेक्टली इट इज वेरी क्लियर कट. ऑप्शन सी इज फार बेटर, फार फार बेटर. ठीक है, बिकॉज इट इज टचिंग अपॉन द इंफॉर्मेशन गिवन इन द पैराग्राफ इन अ मच मोर कंसाइज, इन अ मच मोर रिलेटेड मैनर एज कम्पेयर टू ए. थोड़ा सा ना ऑप्शन ए मनमाने कंक्लूजन्स पे थोड़ा सा इन्फ्रेंस वाले जोन में जा चुका है. ठीक है, तो विच इज नॉट नॉट दैट गुड. सो बेसिस दैट ऑप्शन सी बिकम्स द आंसर. ठीक है, सो इसके अंदर में द ओनली थिंग दैट आई कैन टेल यू इज कि ठीक है, ऑप्शन सी एंड डी पहली बार पढ़ने पर पसंद आते हैं दोनों भी. ओके, व्हेन आई फर्स्ट वेंट थ्रू द क्वेश्चन आई लाइक ऑप्शन सी एंड डी बोथ. थोड़ा सा आप डीप डाइव करो तो येस यू फाइंड द मेजर प्रॉब्लम विद ऑप्शन डी इन दिस लास्ट क्लोजिंग रिमार्क. ठीक है, तो ऐसे टाइम पे यू शुड बी एबल टू ब्रेक डाउन द लॉक जैम बिटवीन द टू ऑप्शंस कि कौन से ऑप्शन ने कोई लाइन क्रॉस की है, क्या कोई एक हद के बाहर जाकर कुछ बात करता है या नहीं. ओके, सो विद दैट आई होप दैट दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. इफ एनी डाउट्स प्लीज ड्रॉप देम इन द कमेंट सेक्शन, मोर देन ग्लैड टू हेल्प यू आउट. लेट्स गो टू द सेकेंड वन. अरे बहुत बढ़िया क्वेश्चन.
एज आई टोल्ड यू ना, स्लॉट वन कैट 22 इतने प्यारे समरी क्वेश्चन डाले हैं, और वही आप स्लॉट थ्री में जाकर देखो, हॉरिबल क्वेश्चन, बिल्कुल घटिया। ठीक है, रिकॉल डैट रॉवन एटकिंसन वन, इफ यू हैवंट चेक आउट दैट वीडियो प्लीज गो, प्लीज टेक अ लुक एट क्वेश्चन थ्री, हॉरिबल हॉरिबल, कांट गेट ओवर इट। लेट्स गो, क्या कहता है सेकेंड क्वेश्चन, कि मॉडर्न हिस्टोरियंस जो मिडिवल अफ्रीका स्टडी कर रहे थे, ऐसा नहीं है दैट देवर इग्नोरेंट अबाउट कॉन्टैक्ट बिटवीन इथियोपिया एंड यूरोप। अच्छा ओके, तो व्हाट डज दिस पार्ट इम्प्लाई, इट इम्प्लाइज कि ट्रेडिशनली इथियोपिया एक कंट्री है एक्चुअली, ये अफ्रीका में, और यूरोप के बीच में कम्युनिकेशन था, कॉन्टैक्ट थे। ठीक है, और हिस्टोरियंस आर अवेयर अबाउट, मॉडर्न हिस्टोरियन, गुड ओके। व्हाट इज द प्रॉब्लम ऑथर हैव विद देम, ऑथर सेज कि यार दे हैड द पावर डायनामिक रिवर्स। ओके, मतलब कि इट मस्ट बी लाइक कि ए इज बेटर बी इज पुअरर, तो लेट से रियालिटी इज दिस दैट ए इज गुड, बी मे बी नॉट गुड शायद, या फिर ए इज मोर पावरफुल बी इज लेस पावरफुल, वॉट एवर। एंड ऑथर से इज हिस्टोरियन ने क्या कर दिया कि ए इज नॉट गुड बी इज गुड, सॉर्ट ऑफ, आई एम गिविंग वेरी लेम एग्जाम्पल बट दिस इज हाउ यू फिट डेटा इन योर माइंड। अच्छा ठीक है, उल्टा कर दिया यार बात, लेट्स गो। व्हाट डज इट से कि देखो, ट्रेडिशनल नैरेटिव जो बिल्ड किया गया है इथियोपिया को लेकर, तो इट पोर्ट्रेस इथियोपिया एज वीक, और जब उनके सामने संकट खड़ा हो गया, एक्सटर्नल फोर्सेस आर अटैकिंग द कंट्री, तो इथियोपिया सॉट मिलिट्री असिस्टेंस फ्रॉम फेलो क्रिश्चियंस टू द नॉर्थ। अच्छा, मतलब नॉर्थ में कुछ क्रिश्चियन कम्युनिटीज होंगी, कंट्रीज होंगी, मे बी शायद शायद यूरोप ही निकले इथियोपिया के नॉर्थ में, पता नहीं ना हमें, हम हमारा ज्योग्राफिकल नॉलेज अप्लाई नहीं कर सकते यहाँ पर दिल खोलकर। सो एनी वे, वॉट इज द ट्रेडिशनल नैरेटिव, इथियोपिया वीक है भाई, और जब इनके ऊपर में लोड आया तो इथियोपिया आस्क फॉर हेल्प हियर एंड देयर, रादर नॉट हियर एंड देयर, स्पेसिफिकली फेलो क्रिश्चियंस नॉर्थ में जो थे। ठीक है, बट द रियल स्टोरी, ओके ऑदर इज सेइंग भैया ऐसा नहीं है, रियल स्टोरी क्या है, बेरिड इन प्लेन साइट इन मिडिवल डिप्लोमेटिक टेक्स्ट। ओके, सो ऑथर सेज कि जो अब मैं सत्ताई आपको बचाने जा रहा हूं, जो मैं बताने वाला हूं आपको, ये सब कुछ लिखा हुआ है, इट हैज जस्ट नॉट बिन पुट टुगेदर बाय मॉडर्न स्कॉलर्स, तो ये अच्छी बात नहीं हुई ना। इमेजिन समथिंग इज प्रेजेंट इन रिटन फॉर्म बट यू आर नॉट गोइंग थ्रू दोस टेक्स्ट, यू चूज टू इग्नोर दोस, और आपने कुछ तो अलग ही ये नैरेटिव बिल्ड कर दिया है, विच ऑथर सेज दिस कि भैया इथियोपिया तो अच्छा नहीं था, इथियोपिया तो बेचारा गरीब दास बैठा है, उसको कोई ताकत नहीं, वो मदद मांग रहा है इधर उधर से, बेगिंग सॉर्ट ऑफ। ठीक है, तो ऑथर सेज ऐसा नहीं है, बेरिड इन प्लेन साइट मेडिवल टेक्स्ट है जो कि अभी तक के स्कॉलर्स ने अच्छे से स्टडी नहीं की है। थैंकफुली इट सीम्स दैट सम पीपल हैव स्टडीड दैट, एंड वॉट हैज कम टू लाइट इज दिस, एंड रिसेंट रिसर्च पुशेस स्कॉलर्स टू बिलीव नाउ, नहीं जो वो टाइम पीरियड था मिडिवल एज, इट वॉज वेरी स्ट्रॉन्गली कनेक्टेड टू इच अदर, इथियोपिया वॉज नॉट एन आइसोलेटेड प्लेस, इट वॉजेंट अ बेगिंग प्लेस ऑल्सो, देर इज एविडेंस कि वहां के जो किंग्स थे दे वर नॉट बेगर्स, रादर दे वर स्पॉन्सरिंग देर ओन मिशंस, मेजर मिशंस रिगार्डिंग डिप्लोमेसी फेथ एंड कॉमर्स, मतलब कि वहां के किंग्स खुद पैसा लगा रहे थे अलग अलग प्रोग्राम्स में, मे बी देवर रनिंग यू नो डिप्लोमैट्स डिप्लोमैट्स और एम्बेसीज इन अदर किंगडम्स अदर कंट्रीज, रिलीजन का प्रचार भी वो खुद के दम पे कर रहे थे, वॉट एवर द रिलीजन माइट बी, एंड देवर ऑल्सो प्रोमोटिंग ट्रेड कॉमर्स बिजनेस विद अदर कंट्रीज अदर कल्चर्स, खुद के दम पे स्पॉन्सरिंग देयर ओन मिशन, मतलब दे आर नॉट गोइंग अराउंड विद अ बेगिंग बाउल के प्लीज मदद कर दो, नो, क्वाइट सेल्फ सफिशियंट। एंड वॉट इज ट्रेडिशनल रियालिटी रिगार्डिंग इथियोपिया कि यार इथियोपिया तो वीक है, दूसरों से गरीब है, मतलब खुद गरीब है, दूसरों से मदद मांगता है, रॉन्ग ना, वेरी वेरी हॉरिबली रॉन्ग, डजेंट लुक गुड ऑन द पार्ट ऑफ ट्रेडिशनल हिस्टोरियंस। ठीक है, सो लेट्स सी व्हाट द ऑप्शंस से। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन, मेडिवल टेक्स्ट ने डॉक्यूमेंट किया व्हाट, हाउ स्ट्रॉन्ग द कनेक्शंस बिटवीन क्रिश्चियन कम्युनिटीज ऑफ इथियोपिया एंड यूरोप वर इनवैल्यूएबल इन एस्टैब्लिशिंग ब्ला ब्ला मिलिट्री एंड ट्रेड लिंक बिटवीन टू सिविलाइजेशन। नॉट कूल नॉट कूल ब्रो, व्हाट इज रॉन्ग हियर, व्हाट इज रॉन्ग इज दैट दिस ऑप्शन कंप्लीटली फॉरगेट्स
द मिस्टेक मेड बाय द हिस्टोरियंस कि चलो ठीक है, भले ही देर आर मेडिवल टेक्स्ट जिन्होंने इस्टेब्लिश किया है कि नहीं इथियोपिया एंड यूरोप के बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शंस थे, देर वर मिलिट्री एंड ट्रेड लिंक्स गोइंग ऑन, पकड़ के भी चलते हैं कि क्लोजिंग लाइंस जो है द स्पॉन्सरिंग देयर मिशंस वाला पार्ट अगर इसके दम पे सही भी हो, ठीक है, बट वेर इज दैट पार्ट कि ट्रेडिशनल नैरेटिव में कितना बड़ा मिस्टेक हो चुका है, कितना गलत इंटरप्रिटेशन हो चुका है इथियोपिया का, दैट पार्ट इज कंप्लीटली मिसिंग ना ट्रेडिशनल नैरेटिव. तो ऑन द बेसिस ऑफ इट दिस इज नॉट अ गुड ऑप्शन. ओके आई विल होल्ड इट विद अ वेरी स्मॉल इंक्लिनेशन टू गो फॉर इट. फॉर मी देर इज अ मैसिव रेड फ्लैग ओवर हियर. ठीक है, लेट्स गो टू बी. हिस्टोरियंस वर अंडर द इल्यूजन, ठीक है, हिस्टोरियंस को गाली तो मारी जा रही है, देखते हैं होपफुली ऑप्शन टर्न्स आउट टू बी गुड, दैट इथियोपिया नीडेड मिलिट्री प्रोटेक्शन फ्रॉम देयर नेबर्स, बट द फैक्ट इज कंट्री हैड क्लोज कमर्शियल एंड रिलीजियस कनेक्शन विद देम. ओके ओके फर्स्ट ऑफ ऑल इसके अंदर में भले ऑप्शन का लेआउट बहुत अच्छा है, इट इज सेइंग इन द फर्स्ट हाफ कि हिस्टोरियंस को एक इल्यूजन है, गलत गलत फहमी में लेकर बैठे हैं वो. ओके एंड सेकेंड हाफ के अंदर में ऑथर इज सेइंग कि नहीं कंट्री का अच्छा खासा रिलेशन था नेबर्स के साथ में. प्रॉब्लम इज दैट कि वी डोंट नो नेबर्स इन व्हाट सेंस. व्हाट वी ओनली नो इज दैट कि पुराना जो व्यू था जहां पे इथियोपिया सीकिंग हेल्प फ्रॉम फेलो क्रिश्चियंस टू द नॉर्थ, अभी इन्हीं क्रिश्चियंस के साथ में देर वर दिस मिशंस ऑफ डिप्लोमेसी फेथ एंड कॉमर्स गोइंग ऑन, डोंट नो, बट ऑप्शन बी इज इंप्लाइंग कि नहीं नहीं इथियोपिया का अपने पड़ोसियों के साथ में ही कमर्शियल एंड रिलीजियस कनेक्शन था. दैट इज नॉट गिवन वेदर इट वॉज स्पेसिफिकली विथ नेबर्स और फर्दर आउट इन द वर्ल्ड इन द कॉन्टिनेंट, नॉट क्वाइट क्लियर. ठीक है, बट हाँ जी ए और बी के सामने अगर आपको चॉइस दी जाए तो ऑफकोर्स यू शुड गो फॉर बी. बी इज एनी डे सुपीरियर टू ए. ठीक है बी ऑप्शन का लेआउट, बट स्टिल आई एम नॉट कंप्लीटली सोल्ड ऑन इट. देर इज दिस थोड़ा सा थॉर्न इन द साइड प्रिकिंग मी सेइंग नेबर्स एंड नॉट स्पेसिफाइंग प्रॉपरली. ठीक है देखते हैं, मे बी सम अदर ऑप्शन माइट बी बेटर, नॉट गुड, लेट्स गो. थर्ड ऑप्शन मिडिवल टेक्स्ट हैव बीन चेरी पिक. ओके चेरी पिक का मीनिंग क्या होता है कि आपके सामने 10 चीजें रखी है, आप उसमें से अपनी मनमानी करके कुछ चीजें ही उठा के बात कर रहे हो. एग्जाम्पल लेट से यू गो एंड टॉक टू योर फ्रेंड, यू आस्क योर फ्रेंड टू लिस्ट 10 थिंग्स अबाउट यू. ओके सो व्हाट योर फ्रेंड डज इज ही लिस्ट 6 गुड थिंग्स अबाउट यू. ओके जी कि आपके बारे में कौन सी 6 बात अच्छी लगती है, 4 थिंग्स विच आर नॉट सो गुड अबाउट यू विच आर मे बी बैड, कि भाई तेरा ये अच्छा नहीं लगता यार, तुम्हारा मुझे ये पसंद नहीं, ब्ला ब्ला. एंड देन यू गो आउट इन द वर्ल्ड एंड यू से मेरे दोस्त ने मेरे बारे में ये चीजें बोली, 6 अच्छी बातें. भैया 4 गलत बातें भी तो बोली है, ये कौन बताएगा? नहीं नहीं हम नहीं बता रहे वो चीज. तो दिस इज कॉल्ड एज चेरी पिकिंग. ओके दैट यू पिक ओनली दोज थिंग दैट यू लाइक दैट इज कन्वीनियंट. तो एक्चुअली चेरी पिकिंग डिटेल्स, चेरी पिकिंग इन अ स्टोरी, नॉट गुड, नॉट अ गुड साइन. ओके सो आई नो दैट चेरी इज एन अमेजिंग फ्रूट, रादर अ वेरी कोवेटेड फ्रूट ऑल्सो, बट द एडजेक्टिव चेरी पिकिंग, द वर्ब चेरी पिकिंग हैज अ निगेटिव एनोटेशन. ठीक है चलो, तो मेडिवल टेक्स्ट में से बहुत सिलेक्टिवली चूज किया है एक व्यू ऑफ इथियोपिया वेर इन दे पोर्ट्रेट दैट इथियोपिया इज वीक एंड वॉज इन नीड ऑफ यूरोप्स मिलिट्री हेल्प विद एग्रेसिव नेबर्स. क्या बात है, कितना बढ़िया वेल राउंडेड ऑप्शन है. जो गैप बी में फील हो रहा था ना दैट आई वॉज नॉट हैप्पी विद दिस नेबर्स वाला थिंग, मेक्स इट वेरी जनरलाइजिंग राइट. वी आर कंसर्न विद गेटिंग हेल्प प्रिसाइसली फ्रॉम क्रिश्चियंस इन द नॉर्थ, तो थोड़ा सा गड़बड़ होगी. ठीक है ऑप्शन सी में वो एकदम अच्छे से उन्होंने क्लोज किया दैट पुराना नैरेटिव क्या था कि भैया देखो इथियोपिया वीक था एंड नीडेड यूरोप्स मिलिट्री हेल्प. टू बी वेरी ऑनेस्ट विथ यू, यूरोप से मिलिट्री हेल्प मांगी और नॉर्थ के फेलो क्रिश्चियन से मिलिट्री हेल्प मांगी, तो ऑप्शन सी इज इंप्लाइंग फेलो क्रिश्चियंस टू नॉर्थ इज इक्वल टू यूरोप. तो आई एम नॉट वेरी हैप्पी विद दिस, थोड़ा सा यू नो एक बेनिफिट ऑफ डाउट टाइप सिचुएशन चल रहा है, बट स्टिल लेट अस लुक एट द रेस्ट ऑफ द ऑप्शन दैट ओके पहले इस प्रकार का गलत नैरेटिव वॉज गोइंग ऑन, चेरी पिकिंग वॉज गोइंग ऑन बाय हिस्टोरियंस, बट नाउ रिसेंट रिसर्च हैज थैंकफुली रिवील्ड कि नहीं इथियोपिया इज नॉट वीक, इट वॉज अ वेल कनेक्टेड एंड आउटवर्ड लुकिंग कल्चर. वाओ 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 लिटरली सो ऑसम, सो ऑसम कि नहीं इथियोपिया गरीब नहीं था, इथियोपिया वीक नहीं था, वो खुद के काम बहुत अच्छे से कर रहा था, इट वॉज इनर्ट
It was well connected to the world out there. Their kings were running different missions with their own pocket money. So very, very good. B में जो थोड़ी सी कमी रह जाती है आप पढ़ने के बाद में, एक वो बोलते हैं ना आधी पकी हुई रोटी टाइप फील आ रहा है, वो सी में नहीं आता है ऐसा. सी में लगता है पढ़ के वाओ कर दी भाई पूरी बात निपटा दी इसने. तो वेरी स्ट्रांगली आई एम इंक्लाइन टू गो फॉर दिस एज द आंसर. एनी वे लेट्स गो टेक अ लुक एट डी. व्हाट डज डी से? मिडिवल हिस्टोरिकल सोर्सेज सिलेक्टिवली प्रोमोटेड व्हाट नैरेटिव की पावरफुल यूरोपियन फोर्सेस देवर कॉल्ड देवर रिक्वेस्टेड टू प्रोटेक्ट वीक अफ्रीकन सिविलाइजेशन सच एज इथियोपिया. ये ऑप्शन यहीं पर कोलैप्स हो गया. जनरलाइजेशन व्हाई? हमें बस इतना मालूम है पुराना नैरेटिव कहता है इथियोपिया ने यूरोप से मिलिट्री हेल्प मांगी. केस क्लोज. वी हैव नॉट एन आयोटा ऑफ आइडिया रिगार्डिंग व्हाट रेस्ट ऑफ द अफ्रीकन सिविलाइजेशंस रेस्ट ऑफ द अफ्रीकन कंट्रीज एंड किंगडम्स डिड. डिड दे कॉल ऑन हेल्प? डिड दे कॉल ऑन यूरोप फॉर हेल्प? नो आइडिया. मे बी दे डिड मे बी दे डिड. हाउ कैन ऑप्शन डी मेंशन दिस सो सो स्ट्रांगली? तो इमीडिएटली गेट्स किक्ड आउट. ठीक है, बाकी ठीक है. ये ऑप्शन बहुत ऑसम नहीं है सी जितना, बट अगर आप ये वाला पार्ट निकाल दो टू प्रोटेक्ट इथियोपिया, सिर्फ इतना सा लिखो तो ठीक है ये ऑप्शन. मतलब टेक्निकली ट्रू तो भी बन सकता था, बट द मोमेंट इट मेंशंस वीक अफ्रीकन सिविलाइजेशंस दिस इज व्हाट वी कॉल एज अ जनरलाइजेशन एरर व्हिच इज हॉरिबल. यू शुड ऑलवेज स्टीयर क्लियर ऑफ इट इन द एग्जाम. दैट इज वाई ऑप्शन डी गेट्स एलिमिनेटेड. सो आई होप द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. If any doubt, please drop it in the comment section. With that, let's go to the third and final summary questions. बहुत ही easy, बहुत straightforward. In this paragraph, what the author says is, हमारी बहुत limited understanding है when it comes to understanding how life exists in this world. हमें जो लगता है ना कि how life exists in this world, ये हमने खुद को एक narrative पढ़ा चुके हैं हम. We have built some kind of illusion. That, अच्छा ओके दिस इज हाउ लाइफ एग्जिस्ट इन द वर्ल्ड. क्योंकि हमारा दिमाग है बहुत छोटा सा, बिकॉज वी हैव वेरी लिमिटेड विजन. वी सी स्टोन्स, वी सी इनएनिमेट थिंग्स, वी सी नॉन लिविंग थिंग्स एंड थिंक कि हम इनसे अलग है, नॉन लिविंग थिंग्स अलग है. ऑथर सेज ऐसा नहीं है, चुप करो. दे आर ऑल्सो अफेक्टेड बाई स्टिम्यूलाई, दे आर ऑल्सो अफेक्टेड बाई एक्सटर्नल फोर्सेज द सेम वे ह्यूमंस बींग आर, विच इज समथिंग वेरी सरप्राइजिंग. आप एक पत्थर को देखते हो, डू यू इवन थिंक कि आपके ऊपर में कुछ फोर्स अप्लाई किया जाए, आप जिस तरह रिएक्ट करोगे, मे बी द स्टोन ऑल्सो हैज द पोटेंशियल टू रिएक्ट दैट वे. वी डोंट रियली थिंक दैट, राइट? बट ऑथर इन दिस पैराग्राफ सेज, चुप करो, होता है, तुमको नहीं पता, तुम्हारा विजन लिमिटेड है. रादर वेन यू गो डाउन टू द यू नो माइन्यूट डिटेल्स और यू गो इन द वर्ल्ड ऑफ क्वांटम मैकेनिक्स, सो वॉट हैपन्स देयर इज a distinction between living beings and non-living beings disappears. The distinction cannot be made. मतलब कि quantum mechanics के level पे living things और non-living things बहुत clash हो जाते हैं एक दूसरे से. You cannot say कि अच्छा इंसान living है, stone non-living thing है. तो कहीं ना कहीं author is pushing the narrative that he has started building right from the start. कि there is a massive overlap between so-called living beings and so-called non-living beings. In our universe, all of us are tied together. You and everything else in universe tied together. So, jab hum physics or metaphysics ke level pe baat karte hai, so yes, this is the same thing that they show to us. That there is a pattern into the universe. There is a way that the universe functions, jo hamare bas ki baat nahi hai samajna. It goes beyond our capacity to grasp with our brains. Theek hai. थोड़ा सा कॉन्डिसेंडिंग टाइप एटीट्यूड कमिंग इन फ्रॉम द ऑथर, बट ठीक है, चलता है. मे बी द ऑथर इज जेन्युइनली फार मोर नॉलेजेबल दैन वी आर एंड ही इज ट्राइंग टू शो इग्नोरेंट ह्यूमंस लाइक अस द ट्रुथ. ही इज ट्राइंग टू गाइड अस टुवर्ड्स द लाइट. लेट्स सी विच ऑप्शन मेंशंस दिस. वेरी शॉर्ट ऑप्शंस, वेरी शॉर्ट ऑप्शंस, वन सेंटेंस. आई लाइक सच ऑप्शंस, मेक द जॉब वेरी इजी. ठीक है, व्हाट डज ऑप्शन ए से? दैट द इफेक्ट ऑफ स्टिमुलाई इज सिमिलर इन इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स when compared to animate objects or living beings. This is not the entire gist of the paragraph. Stimuli wala jo mention hai, this is what we call as just one of the many examples in trying to prove something. So I like to call this as a proof of concept.
wherein the summary should focus on the concept, कि मेन मुद्दा बताओ, उसके स्पेसिफिक एग्जांपल, उसके स्पेसिफिक प्रूफ मत दो मुझे समरी में, ठीक है? तो ऑप्शन ए इज फोकसिंग ओनली ऑन दैट स्टिमुलाई वाला एस्पेक्ट. व्हाट शुड इट हैव फोकस्ड ऑन आइडियली इज कि लिविंग बींग्स और नॉन लिविंग बींग्स बहुत ज्यादा ओवरलैप करते हैं एक दूसरे से, बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज है उनमें. क्वांटम मैकेनिक्स, फिजिक्स, मेटाफिजिक्स ये कोशिश कर रहे हैं हमको समझाने की, बट हमारे दिमाग छोटे हैं, हम आसानी से ये चीज नहीं समझ सकते. दिस ऑप्शन शुड रिवॉल्व अराउंड दिस. ऑप्शन ए इज नॉट डूइंग दैट, सो बाय बाय. बी, क्वांटम फिजिक्स इंडिकेट्स दैट एन एस्टिग्मेटिक व्यू ऑफ रियलिटी. एक्चुअली एक बीमारी है एस्टिग्मेटिज्म आंखों की, वेर यू कैनॉट व्यू थिंग्स अप्रोप्रिएटली. उसके लिए फिर आपको थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का चश्मा लगता है, ठीक है? जस्ट लाइक यू हैव मायोपिया, जस्ट लाइक यू हैव हाइपरमेट्रोपिया, एस्टिग्मेटिज्म इज ऑल्सो एन एलिमेंट विच अफेक्ट्स द आईज, अफेक्ट्स विजन. तो आपको ठीक से रियलिटी नहीं दिखती. ओके, तो क्या हुआ है यहाँ पर? ऑथर सेज कि क्वांटम फिजिक्स हमको प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि हमारी नजर में फॉल्ट है, हमारी विजन ठीक नहीं है, जिसके वजह से हमने गलत सलत अजम्पशन बना लिए यूनिवर्स के बारे में. पढ़ने के बाद में अच्छा तो लगता है यार, ऑप्शन गुड, एटलीस्ट मच मच मोर सुपीरियर कंपेयर टू ए, दैट यस वी हैव अ डिस्टॉर्टेड अंडरस्टैंडिंग ऑफ रियलिटी, वी हैव मेड सम रॉन्ग अजम्पशंस इन आवर माइंड, टाइम टू ब्रेक दोस. ऑप्शन बी लुक्स रियली गुड, बट देर इज एन ईस्टर एग टाइप हिडन सिचुएशन देर, विल कम बैक टू इट एंड आई विल टेल यू व्हाई इट इज नॉट द आंसर. थर्ड, इनएनिमेट वर्ल्ड मतलब नॉन लिविंग बींग्स इज बोथ सेंटिएंट एंड कॉग्निजेंट लाइक इट्स एनिमेट काउंटर पार्ट. हे भगवान, बापरे, वो कैब हैवी बना दिया इस ऑप्शन को, दिखने में खतरनाक है, काम की कोई बात नहीं है. इनएनिमेट मतलब नॉन लिविंग थिंग्स, ओके. सेंटिएंट मीन्स हैविंग अवेयरनेस, हैविंग सम काइंड ऑफ सेल्फ कॉन्शियसनेस, ओके. एंड अगेन कॉग्निजेंट का मीनिंग भी वेरी क्लोज टू दैट, हैविंग अवेयरनेस, इट कैन रिकॉग्नाइज द वर्ल्ड अराउंड इट. खुद का दिमाग है, खुद की थॉट प्रोसेस है, डिसीजन मेकिंग. सो ऑप्शन सी सेज इनएनिमेट दुनिया नॉन लिविंग थिंग्स, लिविंग थिंग्स की तरह ही सेंटिएंट है और कॉग्निजेंट है, सेल्फ अवेयर है, खुद का दिमाग है, ब्ला ब्ला. तो ऑप्शन ए एंड सी में सेम गलती हो गई. दे आर फोकसिंग ऑन वन सिंगल एस्पेक्ट ओनली, प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट और पर्टिकुलर स्पेसिफिक एग्जाम्पल. बड़े मुद्दे की बात करो ना, कि वी एज नॉर्मल ह्यूमन बींग्स डू नॉट हैव एन एप्रोप्रिएट अंडरस्टैंडिंग ऑफ रियलिटी. क्वांटम मैकेनिक्स, फिजिक्स, मेटाफिजिक्स आर ट्राइंग टू एक्सप्लेन टू नॉर्मल ह्यूमन बींग्स कि नई दुनिया ऐसी नहीं है, बहुत ज्यादा ओवरलैप. ओवरलैप वाला पार्ट तो सी में कहीं है ही नहीं. इट इज जस्ट सेइंग कि नॉन लिविंग थिंग्स के पास में दिमाग है, जस्ट लाइक लिविंग थिंग्स के पास होता है. तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता है ना, दैट यू हैव अ सेट ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स हियर, देयर इज लिविंग थिंग्स हियर, ओके, दे हैव ब्रेन्स, दे हैव कॉग्निजेंस, दे ऑल्सो हैव ब्रेन्स, दे ऑल्सो हैव कॉग्निजेंस, बट दे आर म्यूचुअली कंप्लीटली एक्सक्लूसिव ऑफ ईच अदर. हो सकता है ऑप्शन सी कैन लीड टू दिस सिचुएशन, राइट? बट इज दैट वॉट द पैराग्राफ से? नो, पैराग्राफ इज इंप्लाइंग दिस, बूम, इतना हैवी ओवरलैप सॉर्ट ऑफ, ठीक है? तो दैट इज वाई थर्ड ऑप्शन नॉट गुड. डी, आर्बिट्ररी डिस्टिंक्शन, क्या बात है, जबरदस्त यूसेज. आर्बिट्ररी मतलब मनमाना, नॉट हैविंग साउंड लॉजिक टू इट, मन में आया चिपका दिया, ठीक है? मनमानी वाले डिस्टिंक्शंस बिटवीन नॉन लिविंग थिंग्स एंड लिविंग थिंग्स, दे डिसअपियर एट द स्केल एट विच क्वांटम मैकेनिक्स वर्क्स. वाओ, अमेजिंग, कि तुमने जो डिस्टिंक्शन लगा बैठे है ना बॉस, डिफरेंस बिटवीन लिविंग बींग्स एंड नॉन लिविंग, ये गायब हो जाता है सब कुछ. एंड इज दैट बैक्ड अप बाय द पैसेज? 100% इट इज. डिस्टिंक्शन बिटवीन एनिमेट एंड इनएनिमेट सिंपली कैनॉट बी मेड when you enter the world of quantum mechanics. Amazing, amazing. ठीक है? So this option wins the game, becomes the answer. तो आप बोलोगे यार option B में क्या कमी रह गई थी, वो भी तो यही बात कर रहा है अच्छे से. तो option B में पता है क्या गलती हो गई? Quantum physics कहीं पर भी passage में बोला नहीं है, quantum mechanics बोला है, और physics यहाँ पर separate standalone world. तो आपने quantum mechanics और physics को उठा के merge कर दिया और बोल रहे हो option B में quantum physics. Wrong. ठीक है, तो दिस इज हाउ ऑप्शंस कोलैप्स. बहुत अच्छा ऑप्शन था अभी, आई एब्सोल्युटली यू नो लाइक्ड इट अ लॉट एट फर्स्ट साइट, बट व्हेन यू डाइव अ लिटिल बिट इनटू द डेप्थ यू रियलाइज कि एक डिस्टॉर्शन है. ठीक है, तो चलो
I hope this clears all the three questions to you, that you had good fun solving these questions. I hope accuracy bhi aapka 3-on-3 aaya ho, ya fir minimum 2-on-3 aa chuka ho. If any doubts, please drop them in the comment section. If you have made it this far, thank you so much for watching. Please like, share, subscribe to the channel. It encourages me, helps me build better content for you guys. Till then, tata, bye-bye, take care. I'll see you in the next video.